बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर कमाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कमालात होम्योपैथी। दोस्तों, इस चैनल पर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ मुख्तलिफ अमराज के लिए बेहतरीन होम्योपैथिक कॉम्बिनेशंस। आज जिस मर्ज़ के लिए मैं अपना कॉम्बिनेशन आपके साथ शेयर करूँगा वो है खुश्क खांसी या ड्राई कफ। दोस्तों, खांसी क्यों होती है? खांसी इसलिए होती है कि अगर हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में, सांस की नाली में या फेफड़ों में कोई बैक्टीरिया, वायरस चले जाएं या कोई और ज़रूर नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ चली जाए तो फेफड़े एक अमल के ज़रिए बलगम पैदा करते हैं जिसमें वो बैक्टीरिया और वायरस वगैरह उसमें ट्रैप हो जाते हैं। फिर ज़ोर ज़ोर से खांसी आती है और वो बैक्टीरिया या चीज़ जो फंसी हुई है सांस की नाली में या जो फॉरेन बॉडीज कोई आए हुए हैं वो सब उसके ज़रिए निकल जाते हैं। तो ये एक प्रोसेस होता है पूरा जिसको हम खांसी कहते हैं। अब ड्राई कफ कैसे होता है? ड्राई कफ इस तरह होता है कि कोई चीज़, बैक्टीरिया, कोई वायरस हमारे फेफड़ों में चला गया, उसकी वजह से खांसी होने लगी, लेकिन कोई एंटीबायोटिक के ज़रिए या किसी और दवाओं के ज़रिए उस बलगम को खुश्क कर दिया जाए। वो खुश्क हो जाता है और चिपक जाता है बलगम। खांसी आती है, बार बार खांसते रहते हैं लेकिन वो निकलता नहीं है और सरसराहट होती रहती है और खांसी होती रहती है। एक वजह तो ये होती है। दूसरी वजह होती है उसकी कि एलर्जी की वजह से, अगर कोई एलर्जी हो जाए तो भी खुश्क खांसी हो जाती है। खुश्क खांसी का इलाज क्या है? खुश्क खांसी का होम्योपैथिक में बेहतरीन इलाज है। इसमें हम 3 दवाएं इस्तेमाल करते हैं। पहली दवा स्पॉन्जिया। स्पॉन्जिया खुश्क खांसी के लिए हमारी बेहतरीन दवाओं में से पहली दवा यही होती है। इस दवा को हम 200 पोटेंसी में लेते हैं। दूसरी दवा होती है, जहां पर भी खुश्की का कहीं जिक्र आता है तो सबसे पहले जो दवा हमारे जहन में आती है वो ब्रायोनिया होती है। ब्रायोनिया यहाँ पर भी बहुत अच्छा काम करती है। इस दवा को भी हम 200 पोटेंसी में लेते हैं। और तीसरी दवा होती है कॉस्टिकम। कॉस्टिकम भी खुश्क खांसी की बेहतरीन दवा है। खुसूसन अगर खांसने के दौरान यूरिन पास हो जाता हो, खतरे निकल जाते हैं, पेशाब के खतरे निकल जाते हो, तो ये दवा बेहतरीन दवा साबित होती है और खांसी भी सही हो जाती है और जो दूसरा मर्ज है उसके साथ खतरे निकलने का वो भी सही हो जाता है। तरीका ये है कि इन तीनों दवाओं को 200 पोटेंसी में लेते हैं और इक्वल क्वांटिटी में एक शीशी में मिला लेते हैं और 10 झटके देकर, जो होम्योपैथी में मेडिसिन पोटेंसी बनाने का तरीका है उस तरह 10 झटके देते हैं और ये एक पोटेंसी, एक दवा बन जाती है। इस दवा को अगर लिक्विड फॉर्म में ले रहे हैं तो 3-4 कतरे थोड़े से पानी में डालकर सुबह, दोपहर, शाम और रात 4 मरतबा 3-3, 4-4 कतरे या 5 कतरे पानी में डालकर इसको पी लें। अगर इसको डिस्किट में बनाया हुआ है तो 1 ग्रेन के 2-2 डिस्किट ले लें। देन सुबह, दोपहर, शाम और रात 4 मरतबा चूस लें। अगर खांसी बहुत शदीद है और मुसलसल हो रही है और बहुत ज़्यादा हो रही है तो फिर इसकी खुराक हर 1 घंटे के बाद ले लें। लिक्विड में लें या बिस्किट में लें, हर 1 घंटे के बाद इस दवा को दोहराते रहें। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द ये खांसी ख़त्म हो जाएगी। अगर ये पुरानी है, काफ़ी अरसे से हो रही है और बहुत शदीद है तो इस दवा को काफ़ी अरसे तक खाते रहें। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप आराम से इसको खा सकते हैं। इस दवा को लेने से आपकी तमाम तकलीफें दूर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आप मुझसे मशवरा करना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सएप नंबर इस पर आ रहा है, आप इस पर मैसेज कर सकते हैं। या अगर आप मुझसे कोई अपने लिए ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं और दवा मुझसे मंगवाना चाहते हैं तो पूरे पाकिस्तान में मैं TCS के ज़रिए दवा भेज देता हूँ। आप उस सिलसिले में भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। दोस्तों, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह ताला आप सबको सेहत, तंदुरुस्ती और दराजी में अता फरमाए। हादिसात, आफात, बलायात और मूज़ी अमराज से महफूज रखे। दुनिया और आखिरत की खुशियाँ नसीब फरमाए। दुनिया और आखिरत की परेशानियों से महफूज रखे। आमीन या रब्बिल आलमीन।